क्या आप जानते हैं कि भारत के इस ऐतिहासिक किले में एक ऐसा रहस्य छिपा है जिसने सदियों से लोगों को हैरान कर रखा है। ये है गोलकुंडा किला, जहां एक अजीब आवाज का राज आज भी लोगों के दिलों में सस्पेंस पैदा करता है। ये सब शुरू होता है फतेह दरवाजे से, द विक्ट्री गेट। यहाँ गुंबद के नीचे ताली बजाइए और जो होगा वो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। एक ताली की गूंज किले के सबसे ऊंचे हिस्से तक पहुंच जाती है, वो भी पूरे 1 किलोमीटर दूर। लेकिन ये कोई साधारण गूंज नहीं है, ये एक प्राचीन संचार प्रणाली का हिस्सा है जिसे सिपाही खतरे की सूचना देने के लिए इस्तेमाल करते थे। लेकिन अब यहाँ रहस्य गहराता है। रात के समय कई लोग यहाँ अजीब आवाज़ें सुनने का दावा करते हैं, जैसे सॉफ्ट विस्पर्स, फुटस्टेप्स या फिर अनजाने की। लेकिन कुछ लोग मानते हैं शायद ये कुछ और ही है। तो ये विज्ञान है, इतिहास है या कुछ अलौकिक? आपकी क्या राय है? क्या ये आवाज़ें प्राकृतिक हैं? हमें कमेंट्स में बातें। वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करें।